देख सकते हो मेरे भाई, सभी नियोजन रहेगा। भैंसों में भी मिट्टी भी टाका हुआ है। ये देखिए, चारे की व्यवस्था भैंसों में ज़्यादा करनी पड़ती है, तो गाड़ी के ऊपर भी है। अंदर बच्चे हैं, देखो आगे बच्चों का साइड है। टोटल के टोटल बच्चे आगे आएंगे। ये हमारा लेबर भी टेर के कर जाता है गाड़ी के साथ, जो बिल्कुल व्यवस्था से और बिल्कुल सावधानी से भैंसों को उतार के आता है। एक एक चीज़ का ध्यान रखा जाता है। ये वेल ट्रेंड रहते हैं, इनका हर रोज़ का काम गाड़ी पे ही जाने का रहता है। तो ये बिल्कुल देखभाल से, बफेलो हो या गाय हो, एंड बिल्कुल देखभाल से लेके जाते हैं, जिससे कि बिल्कुल मालिक के घर अच्छे से भैंस या गायें पहुँचे, कोई दिक्कत नहीं आने देते मेरे भाई। मेडिसिन की व्यवस्था, चारे की व्यवस्था, सब चीज़ की व्यवस्था रहती है मेरे भाई।